नमस्कार दोस्तों, एक बार आप सभी का फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल टेक विद रघु में। तो पिछला वीडियो जैसा कि आप लोगों ने देखा उसमें हमने बात की थी बोया mm1 के प्रोज एंड कॉन्स के बारे में। आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, वो आपके चैनल के लिए कितना अच्छा है या कैसा है। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि उसकी ऑडियो क्वालिटी कैसी है। बोया mm1 जो माइक्रोफोन है उसकी ऑडियो क्वालिटी कैसी है, और हम उसको कंपेयर करने वाले हैं कुछ अलग माइक्रोफोन्स के साथ में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। तो दोस्तों आज हम कंपैरिजन करने वाले हैं बोया mm1 का कुछ माइक्रोफोन्स के साथ में। जैसा कि अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ ऑडियो टेक्निका का atr3350 तो लेवलर माइक है, लैपल माइक है, बहुत अच्छा माइक मुझे लगा। पिछले 2-4 वीडियोस में शायद आप इसकी ही ऑडियो सुन रहे थे, तो काफ़ी अच्छा ऑडियो आउटपुट देता है ये माइक्रोफोन। तो आज हम कंपेयर करने वाले हैं बोया इसके कंपैरिजन में कहाँ खड़ा होता है, और हम अपने DSLR के जो है उसका इनपुट, जो माइक इनपुट है, उससे भी एक बार देखेंगे उसका ऑडियो कैसा आता है और उसके बाद कैसा कंपेयर करता है, वो किस तरीके से आवाज़ को रिकॉर्ड करता है। तो चलिए टेस्ट को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जैसा कि इस समय जो है ऑडियो टेक्निका atr3350 जो है वो इस समय प्लग इन है मेरे DSLR में। तो अभी इस समय जो आप ऑडियो सुन रहे हैं वो है इस लैपल माइक की। तो अब हम जो है स्विच करेंगे DSLR के जो है हमारा इनबिल्ट माइक, स्टॉक माइक, उसमें हम जो है स्विच करने वाले हैं। तो मैं यहाँ पर कुछ लाइन बोल देता हूँ जो मैं हर टेस्ट के साथ रिपीट करूँगा। तो बोलता हूँ मैं उस लाइन को, अ क्विक ब्राउन फॉक्स जम्प्ड ओवर द लेजी डॉग। अ क्विक ब्राउन फॉक्स जम्प्ड ओवर द लेजी डॉग। ओके, तो अब हम स्विच करेंगे कैमरा के इनबिल्ट माइक में। 3, 2, 1। तो दोस्तों अब आप सुन रहे हैं मेरे DSLR के इनबिल्ट माइक्रोफोन को। आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि पिछला माइक कितना अच्छा था और कितनी अच्छी ऑडियो क्वालिटी वो दे रहा था। तो इसी सिलसिले में अब जो है हम आगे बढ़ेंगे, और यहाँ पर मैं पहले उस लाइन को बोल देता हूँ जिस लाइन को बोलने के लिए मैंने कहा था। अ क्विक फॉक्स जम्प्ड ओवर द लेजी डॉग। अ क्विक फॉक्स जम्प्ड ओवर द लेजी डॉग। तो यहाँ पर ये आवाज़ जो आप आ रही है वो आ रही है मेरे DSLR के इनबिल्ट माइक से। तो चलिए अब हम जो है स्विच करते हैं बोया mm1 माइक पे। 3, 2, 1। दोस्तों तो अब हमारा जो बोया mm1 माइक्रोफोन है वो मैंने अपने DSLR में लगा दिया है, और अब आप जो आवाज़ सुन रहे हैं वो इसी माइक्रोफोन से आ रही है। तो मुझे उम्मीद है कि अब आप कंपेयर कर पा रहे होंगे कि ये मेरा ऑडियो टेक्निका का जो लैपल माइक है उसके अगेंस्ट कहाँ स्टैंड करता है, और हमारे DSLR के इनबिल्ट माइक्रोफोन के अगेंस्ट कहाँ स्टैंड करता है। काफ़ी प्रोफेशनल क्वालिटी को ये जो है रिकॉर्ड करता है दोस्तों। तो मैं यहाँ पर वो लाइन बोल देता हूँ, अ क्विक फॉक्स जम्प्ड ओवर द लेजी डॉग। अ क्विक फॉक्स जम्प्ड ओवर द लेजी डॉग। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको इसकी क्वालिटी समझ में आ रही होगी कि ये कितना प्रोफेशनल ऑडियो रिकॉर्ड कर सकता है। और अभी माइक लगा हुआ है तो इसी माइक पर ही मैं इस वीडियो को यहाँ पर एंड करूँगा। अगर आपको ये कंपैरिजन अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे मैं आपके लिए इतने ही अच्छे वीडियोस लाता रहूँगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में दोस्तों इसी चैनल पर। तब तक के लिए गुड बाय।